सर्दियाँ आ गई हैं तो खांसी ज़ुकाम होना, विंटर सिकनेस होना, स्टमक फ्लू होना, ये सब बहुत कॉमन बातें हैं। तो आप नेचुरली इनको ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले आप सिनेमन डिकॉक्शन पी सकते हैं, जिसको बनाना बहुत आसान है। एक पैन में लीजिए 200 ml पानी, इसके अंदर आप डालें 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, साथ ही 3 कुटी हुई काली मिर्च और 1 लौंग। इसको आपको तब तक उबालना है जब तक ये पानी आधा न रह जाए। अब आप इसको चाय की तरह सिप करके आराम से पिए। इस डिकॉक्शन को पीने के बाद आप 15 से 20 राउंड बिल्कुल आराम से अनुलोम विलोम प्राणायाम के करेंगे। लेफ्ट हैंड से आप बनाएंगे ज्ञान मुद्रा, राइट हैंड से आप बनाएंगे विष्णु मुद्रा। आराम से सीधे बैठेंगे, अपने दाहिनी नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे, लेफ्ट से इनहेल करेंगे और बिल्कुल आराम से हम राइट से एक्सहेल करेंगे। फिर राइट से इनहेल करेंगे और फिर लेफ़्ट से एक्सहेल करेंगे। इसी तरह 15 से 20 राउंड्स आप करेंगे। आंखें बंद रखते हुए आप करीब 15 से 20 मिनट के लिए लिंग मुद्रा का अभ्यास करेंगे। जिस तरह स्क्रीन पर दिखाया गया है एग्जैक्टली उसी तरह आपको ये प्रैक्टिस करनी है। इसके साथ साथ कुछ बातों का ध्यान रखें कि ज़्यादा मोबाइल और लैपटॉप ना चलाएं, बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी ना पिएं, सुबह शाम वॉक करने जाएं और सुबह उठ के गरारे ज़रूर करें। अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।